तुर्की में कौमियत या कानूनी हैसियत को देखे बगैर तमाम बच्चों के लिए तालीम लाजमी है प्राइमरी स्कूल से सेकेंडरी स्कूल से हाई स्कूल तक लाजमी तालीम तक 12 साल जारी रहती है अपने बच्चों को स्कूल में दाखिल करने के लिए आपके पास बैनवा तहफ़ की शनाखती दस्तावेज की जरूरत है अगर आपके पास बैन अमी तहफ़ की शनाख्त नहीं है तो आपके बच्चे को स्कूल में मेहमान तस्वर किया जाएगा और स्कूल की मुद्दत के अख्ताम पर इसे डिप्लोमा नहीं मिल सकता है अपने बच्चों को सही स्कूल में दाखिला करने के लिए आप अपने रजिस्ट्रेशन के शहर के डिस्ट्रिक्ट डायरेक्टोरेट जा सकते हैं स्कूल के दाखिले के वक्त आपको अपने बच्चे की पिछली स्कूल में हाजिरी के बारे में दस्तावीजा दिखाने की जरूरत है अगर आपके पास ये दस्तावेजा नहीं है तो आपके बच्चे को ग्रेड प्लेसमेंट की जाँच करना पड़ेगा हाई स्कूल के तलबा के लिए तुर्की हाई स्कूल सिस्टम के अंदर सरकारी तालीम और फासलाती फासिलतीम फराम करता है फासलाती फासिलती के बारे में मजीद जानने के लिए बरए करम वजारत कौमी तालीम की वेबसाइट www.aol.meb.gov.tr और www.maol.meb.gov.tr पर जाएं। खास तौर पर वोकेशनल हाई स्कूल के लिए अगर आप फासलाती तालीम के लिए रजिस्टर करने का फैसला करते हैं तो बरए करम अपने मुतल दस्तावेजा के साथ सरकारी तालीम मर्कज आरोप जाए जहाँ आपकी सबका तालीम को साबित किया जा सकता है ऐसे तुलबा जिन्होंने तुर्की से बाहर हाई स्कूल मुकम्मल किया है लेकिन इनके पास डिप्लोमा नहीं है इन्हें भी पेशकश करने वाले ओपन हाई स्कूल के लिए रजिस्टर करने के लिए मदु किया जाता है तलबा ऐसी तो जाती है की वो फासिलती के पेश किए जाने वाले दो कोर्सेज का इम्तहान कामयाबी ऐसी पास कर ले और फिर वो तुर्की में वजारत कौमी तालीम की तरफ ऐसी हाई स्कूल डिप्लोमा हासिल कर सकेंगे अगर आप मुफ्त में तुर्की जबान सीखना चाहते हैं तो आप सरकारी मराकज या सिविल सोसाइटी की तनजीमों में जा सकते हैं जो वजारत कौमी तालीम की निगरानी में तुर्की के मुफ्त कोर्सेज चलाते हैं इस बात को यकीनी बनाएं कि आपके पास आर्जी तहफुज की शनाख्त है ये वीडियो सिर्फ मालूमी मकासद के लिए है जो गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलिडी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट टर्की के इश्तराक से तैयार की है